नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल कंप्यूटर कक्षा में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग कंप्यूटर से संबंधित 30 महत्वपूर्ण फुल फॉर्म देखेंगे। ये सारे फुल फॉर्म कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं और हर एक प्रकार के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा जो एब्रिविएशन है, जो फुल फॉर्म है, वो है CPU। CPU का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। HDD हार्ड डिस्क ड्राइव। LCD लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। OS ऑपरेटिंग सिस्टम। PC पर्सनल कंप्यूटर। PDF पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। RAM रैंडम एक्सेस मेमोरी। ROM रीड ओनली मेमोरी। VGA वीडियो ग्राफिक्स एरे। ALU अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। BMP बिटमैप। CUI कैरेक्टर यूजर इंटरफेस। CRT कैथोड रे ट्यूब। CD कॉम्पैक्ट डिस्क। CMD कमांड। CAD कैड फुल फॉर्म कंप्यूटर एडेड डिजाइन। DDR फुल फॉर्म डबल डेटा रेट। DOS डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। DVD डिजिटल वर्सटाइल डिस्क। FTP फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। FDD फ्लॉपी डिस्क ड्राइव। ईमेल इलेक्ट्रॉनिक मेल। FAT फाइल एलोकेशन टेबल। FM फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। GB गीगाबाइट। गीगो गार्बेज इन गार्बेज आउट। GIF ग्राफिक्स इंटरचेंजेबल फॉर्मेट। GUI ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। GPRS जनरल पॉकेट रेडियो सर्विस। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप इस चैनल पर कंप्यूटर से संबंधित और क्या क्या जानकारियाँ चाहते हैं, ये भी हमें कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।